एक रागनी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, वो आज भी लोग बड़े सम्मान के साथ सुनते हैं कि नाचण में के दोस्त बताया अक्कल की होशियारी। अगर मैं उसको थोड़ा सा गा के आपको सुनाती हूँ। लक 84 जिया जून में या ते नाचे दुनिया सारी, भला नाचण में के दोस्त बताया अक्ल की होशियारी। नाचण में के दोस्त बताया अक्ल की होशियारी। लक 84 जिया जून में नाचे दुनिया सारी। नाचण में के दोस्त बताया अक्ल की होशियारी। नाचण में के दोस्त बताया। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान 24 पर और मैं हूं आपके साथ विपिन चौधरी। पुराने समय में लोक गीतों का बड़ा महत्व था। जनता लोक गीतों को बहुत सुनती थी क्योंकि उन गीतों में एक संदेश छिपा होता था। अब जैसे जैसे समय बदलता गया, लोक गीतों की, लोक संगीत की जगह वेस्टर्न म्यूजिक ने ले ली। लेकिन आज भी हिंदुस्तान में कुछ ऐसे कलाकार हैं जो अपनी लोक संस्कृति को, लोक गीतों को जिंदा रखे हुए हैं। आज हम गंगो विधानसभा के गांव रादौर में पहुंचे हैं और तस्वीरों में आप देख सकते हैं एक बाग में एक लोक गायिका यहां पर रिहर्सल करने का काम कर रही हैं। और इस लोक करूं तो इनका नाम है मीनू चंचल और बहुत कम समय में इन्होंने लोक गायकी के क्षेत्र में बड़ा नाम कमाने का काम किया है। आज हम इनके पास पहुंचे हैं और जानने का प्रयास करेंगे कि जिस तरीके से आज के समय में लोक गीतों को कम महत्व दिया जा रहा है, उसके पीछे आखिर कारण क्या है। मीनू जी, 2 मिनट के लिए आप रुक जाइए। आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हिंदुस्तान 24 पर। मैं भी आपका स्वागत करती हूँ। आज आप यहाँ बाग में ये जो आपका ढोलक मास्टर है इसके साथ रिहर्सल कर रही हैं, तो क्या किसी नए गीत की तैयारी है? कोई नया गीत लॉन्च होने वाला है? देखिए, गाने वालों को तो काम होता है रिहर्सल करने का। अगर हम लोग रिहर्सल नहीं करेंगे तो हम जो पिछला होता है उसे भूल जाते हैं। हम नए गाने की भी तैयारी कर रहे हैं, बाकी रिहर्सल भी कर रहे हैं। तो ये जो लोक गायकी आप कर रही हैं, कब से आपने शुरुआत की? कितना आपको समय हो गया? जी, मैं 8th क्लास में पढ़ती थी, तब से ही मैं स्कूल टाइम से ही शुरुआत हुई है मेरी। और स्कूल टाइम से ही मैं गा रही हूँ और गाते गाते अब मुझे आप देखो 13-14 साल हो गए। जी। किसने आपको सिखाया है? जी, मुझे विक्रम गुज्जर हैं जो, वो मेरे गुरुजी हैं। मैंने उन्हीं के सानिध्य में रहकर सब कुछ जो भी मैं आज तक गाती हूँ, 1 रागनी 2 रागनी जो भी मैंने गाया है आज तक, मैंने उन्हीं के सानिध्य में रहकर सब कुछ सीखा है। अच्छा, विक्रम गुज्जर जी भी यहाँ पर खड़े हुए हैं। आपका नाम विक्रम गुज्जर है, आप ही इनके गुरु हैं? बस गुरु तो देखो भगवान है, लेकिन मुझे गुरु मानना है तो मैं अपना फर्ज अदा कर रहा हूँ। मेरी बच्ची है, मेरी बच्ची के समान है। मेरे पास जो भी कुछ है मैं सब कुछ इसे देना चाहूँगा भविष्य में भी। अच्छा मीनू जी, मेरा आपसे सवाल ये है कि आपने सबसे पहले कौन सा गीत गाया था जिस समय आपने शुरुआत की? मैंने सबसे पहले एक गीत गाया था, बेटियां क्यों ऊपर आई है। वो मेरा बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था गाना। स्कूल टाइम में गाया था मैंने। वैदिक जूनियर हाई स्कूल मेरे गांव में ही है जहाँ पे मैं पढ़ती थी। उस स्कूल का जन्मदिन था 5 दिसंबर के लगभग का, तो उस स्कूल में मैंने ये गाना गाया था, बेटियां क्यों ऊपर आई है। वहीं से फिर मैं बहुत ज़्यादा वो गाना मेरा सभी बच्चों ने, सभी जो टीचर लोग थे, बाहर से जो लोग आए हुए थे, आसपास के जो बड़े अच्छे अच्छे लोग थे, जो मतलब अतिथिगण बुलाए गए थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा मेरा सम्मान किया। और उन्होंने, जो हमारे टीचर लोग थे, उन्होंने कहा कि ये तो गायक भी बन सकती है, क्योंकि मेरी आवाज़ ज़्यादा तो मैं कहती नहीं अच्छी है, सरस्वती का जितना भी आवाज़ है, बस वही गाना मेरा सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुआ है, बेटियां क्यों ऊपर आई है। तब से लेकर आज तक मैं वही यही चीज़ें गाती आ रही हूँ। जो भी जो लोक संस्कृति के जो अच्छे अच्छे गीत है वही मैं गाना पसंद करती हूँ। वो पहला ही गीत हम आपसे सुनना चाहेंगे, क्या आप हमें सुना सकती हैं? जी बिल्कुल। मुझे माँ से गिला
मिला ये ही सिला मुझे माँ से गिला, मिला ये ही सिला बेटियाँ क्यों पराई हैं, बेटियाँ क्यों पराई हैं, मेरी माँ बेटियाँ क्यों पराई हैं। ओ ओ आ खेली कूदी मैं जिस आंगन में, वो भी अपना पराया सा लागे, वो भी अपना पराया सा लागे। ऐसा दस्तूर क्यों है माँ, जोर किसका चला इसके आगे, जोर किसका चला इसके आगे। एक को घर दिया, एक को वर दिया, एक को घर दिया, एक को वर दिया, तेरी कैसी खुदाई है, बेटियाँ क्यों पराई है, मेरी माँ बेटियाँ क्यों पराई हैं। तो आप देख सकते हैं मीनू चंचल जी की कितनी मधुर आवाज़ है, और इन्होंने ये जो गीत सुनाया है इस गीत के अंदर एक बहुत बड़ा संदेश है और एक बहुत बड़ा प्रश्न भी है। अब मीनू जी, अगला मेरा आपसे सवाल ये है कि अब तक आप कितने गीत गा चुकी हैं? जी वो तो मैंने गिनती नहीं की, अनगिनत गीत मैं गा चुकी हूँ। ऐसी मैंने लगभग कोई जगह नहीं छोड़ी होगी जहाँ मैंने प्रोग्राम नहीं किए होंगे, गीत नहीं गाए होंगे। बस मैं यही चाहती हूँ, मैं गीत ऐसे गाना चाहती हूँ जिससे लोगों को संदेश मिले। एक जो भी हमने गाना गाया है उसका एक कुछ संदेश जाना चाहिए लोगों को, एक अच्छी संस्कृति सीखे। हम जो भी हम गाते हैं उससे हमें बच्चों को भी, बूढ़ों को भी, सबको सीख मिलनी चाहिए। मैं ऐसे गाने चाहती हूँ और ऐसा ही भविष्य में मैं चाहती हूँ कि मैं ऐसे ही गीत गाती रहूँ हमेशा। जो आजकल गीत बजते हैं उनके बारे में आप क्या कहेंगी? देखिए, जो आजकल गीत बजते हैं आपको भी पता है, उनका तो कोई मतलब ही नहीं होता, कोई मतलब नहीं है। लेकिन जो पुराने समय के गीत होते थे उनका एक मतलब होता था, एक अर्थ होता था। लेकिन आज के गीतों का कोई अर्थ नहीं है। तो मैं तो बिल्कुल भी इन सब चीज़ों को बिल्कुल भी लाइक नहीं करती सर जी। मैं तो चाहती हूँ कि वही संस्कृति दोबारा से आए, दोबारा से वही चीज़ें चलें। जैसे पहले सांग होते थे और अच्छे अच्छे कंपटीशन होते हैं, आज भी होते हैं, लेकिन बहुत बहुत कम हो गए, वो बातें नहीं रही। जैसे बॉलीवुड के अब तो बहुत सारे ऐसे सॉन्ग चल गए जिनको हर बच्चा गाता है। वह मेरे लोगों को यही संदेश है कि हम अपनी लोक संस्कृति को आगे बढ़ाएं, और वही समय दोबारा से आना चाहिए कि सॉन्ग और कंपटीशन वे दोबारा से होने चाहिए। हम वही बच्चे बन जाए, बैठ के देखें अपने जो हमारे बुजुर्ग पहले सॉन्ग करते थे, वो आज भी हम वैसे ही उसी बचपन में जाना चाहते हैं, वही देखना चाहते हैं। यही मेरा बस कहना है, यही मेरा संदेश है सबको कि वो संस्कृति, वो हमारे गीत दोबारा से वापस आ जाएं बस। अब तो आप काफ़ी पॉपुलर हैं और बाहर से भी आपके पास फ़ोन आते होंगे। स्टेज शोज भी करती हैं आप या नहीं? जी बिल्कुल करती हूँ, मैं स्टेज शो भी करती हूँ, मैं रागणी कंपटीशन भी करती हूँ, जागरण भी करती हूँ, बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम करती हूँ। मैंने शायद सोचा भी नहीं था कि मैं इस लायक होंगी, लेकिन मेरे गुरु विक्रम जी ने मुझे इतना मतलब एक छोटा सा नीचे से उठा के ऊपर एक ऐसा कर दिया कि मैं आज कोई भी कलाकार होगा उसकी बराबर में बैठ सकती हूँ। ज़्यादा तो मैं नहीं कह सकती, पर उन्होंने मुझे इतना बढ़ावा दिया। मैं एक बहुत गरीब परिवार से थी, मेरे घर में भी कुछ नहीं था, मैं बहुत ज़्यादा गरीब थी, लेकिन मेरे गुरु ने मुझे इतना कुछ सिखाया कि आज मैं उनके वजह से 2 रोटी भी खा सकती हूँ और मेरा परिवार भी चल रहा है अच्छे से। पहले मेरे घर में भी इतना ज़्यादा वो नहीं था, बहुत ज़्यादा हम लोग इतने गरीब थे कि हमारे खाने के भी लाले थे। लेकिन आज ईश्वर ने, माता रानी ने इतना दिया है, उसकी बहुत दिया है कि मैं इतना खुश हूँ कि अगर मेरा अगला जन्म भी हो तो मुझे वही गुरु मिलें, और मुझे जिनसे आज मेरा मिलना जुलना, और यही गीत में दोबारा अगर मेरा जन्म हो तो मैं दूसरे जन्म में भी मैं गायिका ही बनूँ। यही मेरी इच्छा है और यही मैं कहना चाहती हूँ। चलिए, आप देख सकते हैं मीनू चंचल जी काफ़ी भावुक हो गई हैं। ये समय तो चलता रहता है,
इंसान को संघर्ष करना चाहिए। और अब तो आप जो है पॉपुलर हो रही हैं, अब तो आपको इस तरह से मायूस होने की आवश्यकता नहीं है। अब मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि जिस तरह से आपने रागनी का जिक्र किया, तो वो आपकी कौन सी रागनी रही जो आपने गाई हो और लोगों ने उसे बहुत ज़्यादा पसंद किया हो? जी, मेरी एक रागनी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, वो आज भी लोग बड़े सम्मान के साथ सुनते हैं कि नाचण में के दोस्त बताया अक्कल की होशियारी। अगर मैं उसको थोड़ा सा गा के आपको सुनाती हूँ। लक 84 जिया जून में या ते नाचे दुनिया सारी, भला नाचण में के दोस्त बताया अक्ल की होशियारी। नाचण में के दोस्त बताया अक्ल की होशियारी। लक 84 जिया जून में नाचे दुनिया सारी। नाचण में के दोस्त बताया अक्ल की होशियारी। नाचण में के दोस्त बताया अक्ल की होशियारी। गणे जोर ते इंदर नाचा फिर होमी बरसाना। गोपनियों में कृष्ण नाचा करके भेष जनाना। वैराट नगर में अर्जुन नाचा करा नाच और गाना। बांधोगढ़ में अल्लाह नाचा करया नटो का बाणा रे। बांधोगढ़ में अल्लाह नाचा करया नटो का बाणा। नाच कूद बांधोगढ़ तोड़ी ओ नाच कूद बांधोगढ़ तोड़ी ब्याली राज दुलारी। नाचण में के दोस्त बताया अक्ल की होशियारी। नाचण में के दोस्त बताया अक्ल की होशियारी। देखिए कितना अच्छा मीनू चंचल जी गाती हैं। अब सवाल ये है कि जिस तरीके से लोक गायकी जो है उसका महत्व आज के समय में कम हो रहा है और लोग ज़्यादा वेस्टर्न म्यूजिक की तरफ जो है जा रहे हैं, तो इसके पीछे आप क्या कारण मानती हैं? इसके पीछे कारण आप सब समझते हैं कि आज का दौर जो है बॉलीवुड के गाने सुनते हैं छोटे छोटे बच्चे। ये मोबाइल वगैरह जो आ गए आज के टाइम में, आपने देखा होगा कि छोटे छोटे बच्चे जो 5 साल का बच्चा जो होगा वो क्या करता है कि मोबाइल देखता है। उस मोबाइल का बहुत बड़ा प्रभाव है। और पहले आपको पता था, पहले समय में बच्चा मोबाइल थे ही नहीं, तो इस सबसे ज़्यादा बड़ा कारण तो ये मोबाइल है। और ये बॉलीवुड के सॉन्ग इतने हो गए कि ऐसे ऐसे सॉन्ग चल गए कि ये बहुत भद्दे, जिनका कोई अर्थ भी नहीं है। तो इस वजह से ही हमारी संस्कृति पीछे हटती जा रही। बस यही ज़्यादा मैं कारण मानती हूँ कि मोबाइल, टीवी, फ़ोन, ये सब चीज़ें, इनसे ही ज़्यादा हमारी संस्कृति पीछे जा रही है। तो जितना मोबाइल का प्रयोग होगा, बच्चे, छोटे छोटे बच्चे करेंगे, इतना ही हमारी संस्कृति पीछे ही जाएगी, आगे नहीं जाने की। वैसे इसका इतना ज़्यादा वो भी नहीं है कि हम ये भी नहीं मानते कि ये कोई ज़्यादा बुरी चीज़ है। अगर हम इसको अच्छे से इस्तेमाल करें तो ये मोबाइल भी कोई बुरे नहीं है। लेकिन आज का दौर ये होगा कि बच्चा उसको चलाएगा, उसमें गाना चलाएगा, फिल्मी गाने चलाएंगे। कोई भी हमारी रामायण, गीता या महाभारत कोई बच्चा नहीं देखता। सब बच्चे, छोटे छोटे बच्चे क्या देखते हैं, कार्टून वगैरह, ये सब चीज़ें स्टार्टिंग से सीख लेता है बच्चा। तो मैं तो सब बच्चों को यही कहूँगी, मेरा तो यही संदेश है लास्ट में, कि हम जितने भी हमारे घर में हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, जैसे बच्चा बोलना सीखता है, 5-6 साल का बच्चा बोलने लगता है, उसको रामायण सिखाए, उसको महाभारत की बातें बताए, हमारी जो लोक संस्कृति है उसको ही बताए। बच्चा वही सीखेगा जो हम बताएंगे। तो मैं तो हाथ जोड़ के सभी से यही कहना चाहूँगी कि अपने बच्चों को अच्छी अच्छी बातें सिखाएं और रामायण वगैरह का पाठ कराएं और उन्हें भजन कीर्तन में ज़रूर उन्हें बैठाए और अपने बच्चों को सिखाए कि हमारी ऐसी संस्कृति थी। क्योंकि हम जैसा उनको बताएंगे ऐसा ही वो सरजी सीखेंगे। तो बस मैं आपको लगता है कि लोक गायकी का यदि प्रचार प्रसार हो तो वो पुराने दिन लौट सकते हैं? बिल्कुल लौट सकते हैं, अगर हम चाहें वे दिन लौट सकते हैं।
आज भी बहुत सारी जगह ऐसी है जहाँ पे कंपटीशन होते हैं, सांग होते हैं। हरियाणा में रोहतक, इधर नोएडा साइड में आज भी सांग कीर्तन कराए जाते हैं। जैसे कंपटीशन होते हैं आज भी, जहाँ पे फिल्मी कुछ नहीं चलता। कंपटीशन, बड़े बड़े कंपटीशन होते हैं, वहाँ पे फिल्म ही नहीं चलता है। वहाँ पे सब हमारी जो पुरानी रागणियाँ होती थी वही चलती हैं आज भी। उसमें कहा जाता है कि आप फिल्मी तरह की कोई भी रागणी नहीं गाओगे। तो यही मैं कहना चाहती हूँ, आज भी वो दिन हमारे वापिस आ सकते हैं अगर हम चाहें। गुरुजी, अब आपसे मेरा सवाल है, क्या लोग गायकी को बढ़ावा देने के लिए सरकार भी किसी प्रकार के कोई कदम उठा रही है? हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं। सरकार तो हर बार जब भी हम संस्कृति को आगे बढ़ाने का काम करते हैं, सरकार हमें हर उस पर हमारा साथ देती है। और आज भी दरअसल बात यह है कि इन चीज़ों के गाने वाले नहीं रहे। अगर कोई गाता है तो ऐसी बात नहीं, महफिल आज भी सुनती है। संस्कृति के गाने, हमारे इतिहास के गाने, हमारे जो पूर्वज हैं उनके गाने कोई गाने के लिए तैयार नहीं है। अगर कोई गावे तो सुनने के लिए पब्लिक तैयार है। तो मीनू चंचल जी की आवाज़ बड़ी मधुर है, तो किस तरीके से आपने इन्हें पहचाना और ये महसूस किया कि हाँ, ये लड़की पॉपुलर हो सकती है और गांव का, जनपद का और प्रदेश का और देश का नाम रोशन कर सकती है? देखिए, जो भी इंसान करता है अपने बलबूते पे करता है। जैसे इसने गांव के एक स्कूल में भजन गाया, उसी से 2-4-10 लोग वहाँ पर बैठे थे। उन्होंने कहा मुझे गाने का शौक़ था बचपन से, भाई ये लड़की बहुत कुछ कर सकती है अगर इसको सिखाया जाए। तो मैं इसको सिखाने का भी काम किया और साथ साथ इसकी पढ़ाई का भी ध्यान रखा। हमने इससे कहा भाई गाना दूसरे नंबर का है, पढ़ाई पहले नंबर पर है। ये साथ साथ इसकी बीएड भी हुई है, बड़ी मेहनत से इसको बीएड करी और साथ साथ इसके प्रोग्राम भी चलते रहे। आज ये जो भी कुछ है अपनी मेहनत से है। नाम तो चलो मेरा ले रही है, नाम भगवान का है, लेकिन जो भी है इसकी खुद की मेहनत का है। आज ये बीएड भी कर रही है और पढ़ी भी बहुत अच्छी, वो गायकी भी बहुत अच्छी, आप देख ही रहे हैं। और मैं तो ये चाहूँगा परमात्मा और भी है, जहाँ तक भी ये जा सके इसकी उड़ान को परमात्मा देता रहे। तो आपने मीनू चंचल के अलावा किसी और को भी शिक्षा दी है, ट्रेनिंग दी है? देखिए, इतना बड़ा कलाकार तो मैं भी नहीं हूँ, लेकिन सबसे पहली और सबसे आखिरी अगर कोई मेरी शिष्य है, मेरी बिटिया, कोई गुड़िया अगर कोई है तो वो मीनू है। इसके अलावा देखो सभी अपनी बहन बेटी हैं, लेकिन सबसे प्यारा शिष्य अगर कोई मेरा है तो वो मीनू है। उसके बाद मैं बनाना भी नहीं चाहूँगा किसी को। मीनू जी, गुरुजी ने बताया कि आप पढ़ी लिखी हैं, तो कहाँ तक आपने शिक्षा ग्रहण की है? जी, मैंने बीएड किया हुआ है जी। और जिस तरीके से आप गाती भी हैं और पढ़ाई भी आपने की है, तो किस तरीके से आपने मैनेजमेंट किया, किस तरीके से इन दोनों के बीच में सामंजस्य बिठाया? क्या किसी प्रकार की परेशानियां आपके सामने आई? बिल्कुल परेशानी आती थी मेरे सामने। जैसे ही मैं जागरण करके आती थी, उधर मुझे पता चलता था कि हाई स्कूल में जब मैंने हाई स्कूल का एग्ज़ाम दिए तो मुझे टीचर लोग भी, मेरे गांव के, मैंने वैदिक जूनियर हाई स्कूल से ही मैंने हाई स्कूल किया है, तो वो मुझे कहते थे कि हमने तो गुड़िया को गाने के लिए भेज दिया कि ये तो शायद फेल हो जाएगी, क्योंकि मैं जागरण करने चली जाती थी, प्रोग्राम करने चली जाती थी। लेकिन मैंने उसके साथ साथ मेरे घर में व्यवस्था नहीं बिल्कुल भी होती थी। मैंने लैंटर्न जो डिबिया होती है, जिसमें तो मैंने भी देखा है वो ऑयल, जो उसको मिट्टी का तेल बोलते हैं, हमने अपने उसमें वो होता था जैसे डिबिया होती थी, उसमें उसको डाला और जलाया। उसमें मैंने पढ़ाई की है। रात में मैं जैसे पढ़ाई की है और दिन में मैं एग्ज़ाम देने जाती थी। जैसे जागरण से मैं आ गई, 3 बजे आ गई, बैठ के फिर मैंने पढ़ा, फिर मैंने वही 9-10 बजे पेपर दिया। लेकिन मैं बहुत अच्छे नंबरों से पास हुई। मैंने पढ़ाई के साथ साथ प्रोग्राम भी किए और ये मेहनत भी की, पढ़ने की भी, और प्रोग्राम भी किए हैं, और मेरे बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर है। उस टाइम पे मेरे ज़्यादा तो मैं कहती नहीं हूँ, मेरे 60% नंबर आए थे और मैं जागरण भी करती थी और प्रोग्राम भी के साथ साथ मैंने पढ़ाई भी की है। और फिर मैंने इंटर किया। इंटर में मुझे जब उस टाइम पे क्रेजी ने मुझे लैपटॉप भी दिया था, तब भी मेरे बहुत अच्छे नंबर आए थे, 70% नंबर आए थे। फिर मैंने सलारपुरा वीरेंद्र सिंह डिग्री कॉलेज से मैंने ग्रेजुएशन की है, वहाँ भी मेरे अच्छे नंबर ही आए हैं। वहाँ भी मैंने फर्स्ट तो मैं कहती नहीं, 2nd डिवीज़न से मैं वहाँ से भी पास हुई हूँ। फिर मैंने सतगुरु ओप इंस्टीट्यूट से मैंने बीएड किया है, वहाँ पे मैंने फर्स्ट डिवीज़न से मैं वहाँ से पास हुई हूँ। वहाँ पे सबसे ज़्यादा नंबर मैंने बीएड में लिए हैं। वहाँ पे मेरे कम से कम 85% नंबर थे और मैंने गाने के साथ साथ पढ़ाई भी की। और मेरे गुरु का यही मानना था कि मैं ये नहीं चाहता कि आप भटक जाओ, कि आप पढ़ाई की भी मेहनत करो, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप एक अच्छी गायिका होने के साथ साथ एक अच्छी टीचर भी बनो। मेरे गुरु का ये सपना है और मैं ये सपना ज़रूर पूरा करूँगी। मैं तैयारी कर रही हूँ गवर्नमेंट जॉब की। अगर ऊपर वाले की मर्जी हुई तो ज़रूर मैं गवर्नमेंट
टीचर या जो भी मैं ज़रूर बनूंगी। मैं चाहती हूँ मैं जैसे मैंने गाने में मेहनत की है, मेरे गुरु ने सिखाया है, वैसे ही मैं पढ़ाई में भी मेहनत करके टीचर बनूंगी, बिल्कुल बनूंगी। मैं चाहती हूँ, बस यही मेरी अब कहना है और मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह सकती। अच्छा, आप ये क्या है, डायरी ले रही हैं आप? जी बिल्कुल, डायरी है ये मेरी। अच्छा, इसमें क्या है? इसमें मेरे रागनियाँ लिखी हुई है जो मेरे गुरु ने मुझे लिखवाई हैं। इनकी अपनी भी रागनियाँ हैं और जो हमारे जैसे कवि हुए हैं, लड्डन सिंह हुए हैं, पंडित लक्ष्मी चंद हुए हैं, उन सभी की रागनियाँ हम लोग गाते हैं। वही रागनियाँ इनके अंदर लिखी हुई हैं। वैसे तो हमारे याद भी है बहुत सारी रागनी, लेकिन इसमें हम नए नए जो लिख रहे हैं वो उनकी तैयारी कर रहे हैं, रिहर्सल कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि अब आज हम जो हमारे विक्रम गुज्जर जी है उनके बाग में खड़े हैं, तो बस यहीं पे हम रिहर्सल करने आ जाते हैं कभी कभी और बस। तो गुरुजी आपको लिख कर देते हैं और आप गाती हैं? जी बिल्कुल, वो मुझे लिखवाते हैं बैठ के कि ये चीज़ ऐसे लिखो और फिर इसको ढोलक पे समझाते हैं, सिखाते हैं कि ये भजन, ये रागनी ऐसे गानी है। फिर मैं उसको ऐसे ही गाती हूँ, जैसे मेरे गुरु बताते हैं मैं वैसे ही गाती हूँ। अच्छा, आपका तो ये शौक़ है और जिस तरीके से आपने पढ़ाई भी की है, यदि आपकी जॉब लग जाती है, आप टीचर बन जाती हैं, तो क्या उसके बाद भी ये जो आपका शौक़ है ये जारी रहेगा? जी बिल्कुल जारी रहेगा। वैसे तो जी मेरा ख़ानदानी काम है, मतलब ये जो हम गायक हैं हमारा ख़ानदानी काम है। जो मेरे पिताजी हुए हैं श्री प्रीति सिंह जी, मैं उन्हीं की लड़की हूँ। और मेरे पिताजी जो बुल्ली सांगी हुए हैं थरनागढ़ के, जो बहुत पॉपुलर हुए हैं, वो सांग करते थे, उन्हीं के चेले मेरे पिताजी हैं प्रीति सिंह। उनको पगड़ी मिली हुई है। मेरे दादा, मतलब हम लोग, हमारा जो चला हुआ है वैसे ये हमारे पंडित के वही प्रणाली चली हुई है। पंडित जो मतलब हुए थरनागढ़ वाले बुल्ली पंडित हुए हैं, वो हमारे दादा गुरु थे। हमारा ये चलता आ रहा है, हमारा एक ख़ानदानी काम है। हम बचपन से ऐसे ही हमारे अंदर होता। बस वो मेरे गुरु ने मुझे पहचाना कि ये गा सकती है। इन्होंने मुझे हर चीज़ें सिखाई है, वरना मैं तो गा ही नहीं पाती अगर मेरे गुरु मुझे संभालते ही नहीं। आपने कोई देशभक्ति गीत या फिर कोई ऐसा भजन गाया हो जिसे गाकर आपको और ज़्यादा प्रसिद्धि मिली हो? जी बिल्कुल गाया है मैंने, देशभक्ति गाया है मैंने। एक रागनी गाई है मैंने, सो पड़े मुसीबत बेटा उम्र जवान में, भगत सिंह कदे जी घबरा जा तेरा बंद मकान में। चलिए आप गा दीजिए और इसके बाद फिर वीडियो एंड करते हैं। बिल्कुल। सो पड़े मुसीबत बेटा इस उम्र जवान में, भगत सिंह कद जी घबरा जा तेरा बंद मकान में। ओ भगत सिंह कद जी घबरा जा तेरा बंद मकान में। सो पड़े मुसीबत बेटा उम्र जवान में, भगत सिंह कद जी घबरा जा तेरा बंद मकान में। ओ भगत सिंह कद जी घबरा जा तेरा बंद मकान में। जय हिंद जय हिंद जय जय, जय हिंद जय हिंद जय जय, जय भारत जय जय जय, जय भारत जय जय जय, जय हिंद जय हिंद जय जय, जय भारत जय जय जय, जय हिंद जय हिंद जय जय, जय भारत जय जय जय। आपकी आवाज़ बड़ी मधुर है। तो अब मेरा आपसे अंतिम सवाल है, इस क्षेत्र में किसे आप अपना आदर्श मानती हैं, किसके जैसा बनना चाहती हैं? देखिए, वैसे तो मैं बिल्कुल अपने गुरु के जैसा बनना चाहती हूँ। मेरे गुरु में इतने गुण हैं, मेरे गुरु मुझे इतनी अच्छी अच्छी बातें बताते हैं। मुझे एक बार मैं आप एक छोटी सी बात बताती हूँ आपको। पहले मुझे खाना नहीं आता था, क्योंकि मैं कहती नहीं हूँ, मुझे सिखाया नहीं गया। बचपन से मैं एक छोटे परिवार में जन्मी हूँ जहाँ पे ज़्यादा कुछ सिखाया नहीं जाता था। बहुत ज़्यादा ओल्ड फैशन के लोग थे वहाँ पे, लेकिन मेरे गुरु मुझे खाना नहीं आता था। एक बार हम रास्ते में आते हुए एक बड़ौत का एक रेस्टोरेंट था, प्रोग्राम से आए, वहाँ पे बैठ गए। तो मैं क्या करती थी कि ऐसे ही पूरी रोटी हाथ पे रखी और उसको खाने लगती थी, तो उसको मोड़ के ऐसे खाने लगती थी। तो मेरे गुरु ने सिखाया मुझे कि दूसरा भी हाथ नहीं लगता, आप ऐसे टुकड़ा तोड़ा मेरे गुरु ने और मुझे सिखाया कि ऐसे खाया जाता है। तो मेरे गुरु ने मुझे खाने से लेकर मुझे पैरने तक सब चीज़ें मुझे मेरे गुरु ने सिखाई है। तो बस मैं अपने गुरु के जैसे ही बनना चाहती हूँ और मुझे किसी के जैसा नहीं बनना।
चलिए, तो मीनू चंचल जी को आपने सुना, कितनी मधुर इनकी आवाज़ है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये अपने गुरु के जैसा बनना चाहती हैं। बड़े अच्छे अच्छे गीत, रागनी, भजन और देशभक्ति गीत इन्होंने यहाँ पर सुनाए हैं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और इसके साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए।